हेलो फ्रेंड्स, मैं मेरी चैनल पे आज बहुत दिन बाद और एक वीडियो लेकर आई हूँ। वो है एक मल्टीपर्पज़ एलोवेरा जेल की वीडियो जो मैं करंटली यूज़ करती हूँ। वो है नेचर एसेंस का एलोवेरा जेल। ये अब बहुत सारे लोग यूज़ करते हैं। ये जो जेल है ये अब मार्केट में बहुत ही फेमस है एंड ये जो जेल है ये बहुत ही अफोर्डेबल है। फर्स्ट इसकी पैकेजिंग की बात करते हैं। इसका जो पैकेजिंग है वो एक कार्डबोर्ड पैकेजिंग में आते हैं और जो कार्डबोर्ड पैकेजिंग है बहुत ही अट्रैक्टिव है। आप देख सकते हैं यहाँ पे एलोवेरा का जो पिक्चर दिया हुआ है और इसके ऊपर लिखा है एलोवेरा मॉइस्चराइजिंग ब्यूटी जेल विथ एलोवेरा एंड पिपरमिंट ऑयल फॉर ऑल स्किन टाइप्स। ऑल स्किन टाइप्स मतलब सेंसिटिव, ड्राई, ऑयली और जो जिसका स्किन टाइप है सब लोग ये यूज़ कर सकते हैं। एंड ये एलोवेरा एक्सट्रैक्ट एंड पिपरमिंट ऑयल से बना हुआ है। तो प्रोडक्ट पे ऊपर आते हैं। ये जो प्रोडक्ट है एलोवेरा जेल ये 100 ग्राम की है और इसकी जो प्राइस है वो है 95। बहुत ही अफोर्डेबल है। आप ये नायका से परचेस कर सकते हैं और कोई भी लोकल स्टोर में आपको मिल जाएंगे। ये एक छोटा सा टब में आता है, एक जार में, कोई ट्यूब नहीं मिलता है। आप देख सकते हैं मैं ये बहुत यूज़ कर चुकी हूँ, बहुत ही यूज़ कर चुकी हूँ। और ये ट्रांसपेरेंट है बट ग्रीन टब में है। ग्रीन कलर की जेल है, इसमें कलर और फ्रेग्रेंस भी है। तो इसमें जो इंग्रेडिएंट्स है वो है, इसमें एलोवेरा एक्सट्रैक्ट है, साइट्रिक एसिड है और इसमें पिपरमिंट ऑयल है। बहुत ही सारे एलोवेरा जेल मार्केट में अवेलेबल है तो उस समय पिपरमिंट ऑयल नहीं होता है, इसमें पिपरमिंट ऑयल है। तो ये जब भी आप अप्लाई करोगे स्किन पे तो तभी बहुत सूथिंग है, मतलब तब स्किन में बहुत ही ठंडा सा एक सूथिंग महसूस होगा। और जिसका बहुत ज़्यादा स्किन बर्न होता है और जिसका बहुत ज़्यादा स्वीटी एंड ऑयली स्किन है उसके लिए ये बेस्ट है, बिकॉज ये स्टिकी नहीं है। फर्स्ट में जब आप अप्लाई करेंगे तब थोड़ा स्टिकी लगता है बट बाद में ये पूरा एब्जॉर्ब हो जाता है। ये जो है ये बहुत ही ठंडा सा एक इफेक्ट देता है स्किन पे क्योंकि इसमें पिपरमिंट ऑयल है। और ये जो एलोवेरा जेल है इसमें एक मुझे जो एक अच्छा नहीं लगा एक इंग्रेडिएंट्स है वो है पैराबीन। इसमें पैराबीन है। तो पैराबीन एक प्रिजर्वेटिव होता है, केमिकल प्रिजर्वेटिव जो प्रिजर्व करने में अच्छा काम करता है बट स्किन के लिए थोड़ा सा हर्श हो सकता है। बट जिसका पैराबीन अच्छा नहीं लगता है, पैराबीन के प्रोडक्ट यूज़ करना नहीं चाहते हो वो ये यूज़ नहीं कीजिए। वो पैराबीन फ्री कोई भी एलोवेरा जेल यूज़ कर सकते हो। बट ये बहुत ही अफोर्डेबल है। ये 100 ग्राम की प्रोडक्ट 95 रुपीज़ में अवेलेबल है एंड इसका सेल्फ लाइफ है 2 years फ्रॉम द डेट ऑफ मैन्युफैक्चरिंग। तो हम एलोवेरा जेल में आते हैं। आप देख सकते हैं इसका एलोवेरा जेल ऐसा दिखता है। बहुत ही स्टिकी टाइप के नहीं है बट वाटरी भी नहीं है, नॉर्मल जो कंसिस्टेंसी होता है वैसा ही है। और मैं थोड़ा एप्लीकेशन का दिखा रही हूँ। ये अभी थोड़ा सा मैं लिया हूँ इसलिए ट्रांसपेरेंट दिख रहे हैं बट ये कलरलेस नहीं है, ये ग्रीन कलर में आते हैं। ये एलोवेरा जेल अब मैं यहाँ पे आप देख सकते हैं ये बहुत ही जल्दी से स्किन में एब्जॉर्ब हो रहा है। ये लगाने के बाद ही मेरे स्किन में एक ठंडा सा महसूस होता है। मुझे ये बहुत अच्छे लगते हैं। ये एलोवेरा जेल की फ्रेग्रेंस भी बहुत ज़्यादा अच्छा है, मतलब एलोवेरा जेल की जो फ्रेग्रेंस है वो पूरा पिपरमिंट ऑयल की है। और आप देख सकते हैं
एब्जॉर्ब हो गया है और कोई स्टिकी भी फीलिंग्स नहीं हो रहा है। स्किन पूरा सॉफ्ट एंड हाइड्रेटेड है और इसकी फ्रेग्रेंस भी बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। तो ये जो एलोवेरा जेल है वो आप मार्केट और से खरीद सकते हैं और इसका जो ये बहुत ही ऑयली और एक्ने प्रोन स्किन के लिए बहुत ही इफेक्टिव है। अगर ओवरनाइट स्किन में एज ए मास्क और एज ए नाइट क्रीम अप्लाई करके सो जाते हो, सुबह में ग्लोइंग स्किन दिखता है। ये एलोवेरा जेल 7 डेज 1 वीक की यूज़ करने के बाद ही आप देखेंगे कि स्किन में ग्लो आ रहा है और पिंपल रिड्यूस करने में ये बहुत ज़्यादा हेल्प करते हैं। हाँ, इसमें पैराबीन है बट ये फिर भी बहुत ही अच्छा है, बहुत ही अच्छा काम करते हैं। तो आप डेफिनेटली ये एलोवेरा जेल परचेज कर सकते हैं। ये बहुत ही अफोर्डेबल है, बिल्कुल भी स्टिकी नहीं है, बहुत ही ज़्यादा जल्दी से एब्जॉर्ब हो जाता है। स्किन की जो एक्ने स्कर्स होते हैं, एक्ने पिंपल्स होते हैं, वो भी अच्छे से मतलब लाइट कर देते हैं। इसमें पिपरमेंट ऑयल एक्सट्रैक्ट है जो आपको स्किन को सूट करेगा, स्किन में टिंगलिंग इफेक्ट देगा, एक सूथिंग इफेक्ट देगा। जो ये टिंगलिंग इफेक्ट लाइक करते हो वो ये एलोवेरा जेल डेफिनेटली यूज़ कर सकते हैं और ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा है, बहुत ही अफोर्डेबल है। मैं ये एलोवेरा जेल की इसलिए वीडियो दिखाई हूँ बिकॉज ये एलोवेरा जेल इफेक्टिव बहुत ही है। मैं पतंजलि एलोवेरा जेल भी यूज़ करी थी बट पतंजलि एलोवेरा जेल में इतनी अच्छी फ्रेगरेंस और इतनी सूथिंग इफेक्ट नहीं आया। इसमें बहुत ही मेरा स्किन को जब मैं बाहर से आती हूँ, धूप से आती हूँ, तब स्किन फेस वॉश करके और टोनिंग करके जब लगाती हूँ तो स्किन को बहुत ही सूट करता है और स्किन का जो सनबर्न होता है वो भी ठीक करता है और मेरा जो फेस पे थोड़ा सा एक्ने और पिंपल्स है उसको भी लाइट कर देता है। ये बहुत ही अच्छा प्रोडक्ट है, आप बिल्कुल बाई कर सकते हो। तो आज का मेरा यही वीडियो था, मैं फिर एक वीडियो लेकर आऊँगी। आपको अगर मेरा वीडियो अच्छा लगा तो आप प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, सब्सक्राइब करना और नीचे कमेंट में जानना आपको कैसा वीडियो चाहिए, किन किन प्रोडक्ट की वीडियो चाहिए, आप वो भी जानना। और अभी तक के लिए बाय।